ઉન શરૂ થઈ ચુક્યું છે અને આ સાથે વિદેશી મહેમાનોની લંચની જવાબદારી હોટલ લીલાને સોંપવામાં આવી છે વિદેશી મહેમાનો શુદ્ધ શાકાહારી ભોજન પણ આરોપ આ માટેની તૈયારીઓ પણ કરી દેવામાં આવી છે तो विदेशी मेहमानों जबने शुद्ध शाकाहारी भोजन पिरसवामा आवशे प्रधानमंत्री मोदी महानुभावों ने पिरस पीएम ने सातों साल जब विदेशी महानुभावों पर आवनार छे आज तमाम लोगों ने गोल्ड प्लेटेड वासल मा भोजन पिरसवामा आवशे हमने जो थीम क्रिएट किए उनके लिए बेस्ड आउट ऑफ मिशन लाइफ किया है जो कि मोर ऑफ सस्टेनेबिलिटी जीरो वेस्ट है, इसे हमने बहुत अच्छे तरीके से हमारे लीला के ब्रांड के साथ ब्रांड है, उसके साथ इसको हमने अमालग्रेट किया हुआ है इसमें वे ऑफ लाइफ जो हम बोलते हैं लीला में उसको हमने काफी कुछ न्यूट्रिशनल वैल्यूज और कैलोरीफिक वैल्यूज के साथ डिशेज को सस्टेनेबिलिटी के टूवर्ड्स मोड़ के इसको बनाया गया है मेन्यू को और अगर आप देखेंगे इस पूरे मेन्यू के अंदर हमने मिलेट्स का भी काफी कुछ यूज किया हुआ है जिसको हमने काफी कुछ कभी स्टार्टर में डेजर्ट्स में में कभी मेन कोर्स उसको यूज किया है तो वे ऑफ लाइफ सस्टेनेबिलिटी हेल्दी फूड एंड ऑल्सो पीपल वेजिटेरियन फूड उसको हमने काफी कुछ सारे जितने भी है अंतरराष्ट्रीय और अपने अपने लोकल और गुजरात के जो भी क्यूजीन है उसको लिया है अच्छा एक फंडा क्लियर है जो भी परोसा जाएगा वो वेज ही होगा नॉन वेज कुछ नहीं होगा बिल्कुल हमने गुजरात में बिल्कुल प्योर वेजिटेरियन सर्विंग खाया इवन हमने महात्मा मंदिर और यहाँ लीला गांधीनगर में भी हमने प्योर वेजिटेरियन फूड सर्व कर रहे हैं अच्छा सब गुजरात में आ रहे हैं गुजराती फूड भी उनको परोसा जाएगा तो गुजरात का कौन कौन सा फूड है कौन कौन से जोन का फूड है जो आपने सिलेक्ट किया हुआ है आ, गुजरात का फूड हमारा मेन फोकस भी रहेगा क्योंकि हमें वाइब्रेंट गुजरात में गुजरात को रिप्रेजेंट करना है तो हमने काफी कुछ अल, अलग अलग जगह से खाना लिया हुआ है जैसे कि हमने काठियावाड़ का लिया हुआ है काठियावाड़ का जैसे उंदियो है हमने कच्छ का खाना लिया हुआ है हमने थोड़ा सूरत का खाना लिया हुआ है अहमदाबाद गांधीनगर का इस स्टेट का लिया तो ऐसे तीन से चार रीजन जो हैं हमने उसको बैठ के मेन्यू उसमें अलग अलग, अलग जगह पे डाला है अच्छा और हमारे देश की जो अलग अलग डिशेज है अलग अलग राज्य है उनमें से कुछ डिशेज आपने पसंद की है जी हमने मोस्टली देखा जाएगा तो हमने अवध यूपी एमपी और दिल्ली की तरफ के डिशेज लिए हैं हमने थोड़ा साउथ से भी कुछ डिशेज लिए हुए हैं तो और आ, हमने अगर आप देखेगा मीठे में देखेंगे तो हमने मीठे में भी हर जगह से डिशेज लिए हुए हैं अच्छा आपने अवध का नाम लिया तो ये पूछ सकता हूँ कि अभी राम मंदिर में जो प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव हो रहा है तो उसको रिलेटेड अयोध्या का टेस्ट भी जो फॉरेन डेलीगेट्स आ रहे हैं उनको मिलेगा यहाँ पे अभी तो हमारा मेन फोकस मिशन लाइफ के ऊपर है सस्टेनेबिलिटी के ऊपर है अजस्या के ऊपर है और हमने मेन फोकस अभी हमने गुजरात और मिलेट्स पे रखा हुआ है अच्छा मीठे की बात हुई तो मीठे में क्या अगर आप बता सके कि कौन कौन सी डिशेज डेजर्ट में रहेगी या खाने के साथ भी कुछ मीठा रहेगा तो वो क्या रहेगा जैसा मैंने कहा हम गुजरात में हैं तो मीठा हम कैसे बोल सकते हैं तो मीठे के हमने बहुत फोकस किया हुआ है और गुजरात के अलग अलग जगह से हमने मीठा को ट्विस्ट किया हुआ है प्लस हमने थोड़ा मिलेट्स के भी मीठा ले किया हुआ है जैसे कि अगर आप देखेंगे अंजीर अखरोट का हलवा काफी फेमस है मोहनताल बहुत अच्छा लगता है लोगों को तो इस तरीके से हमने उसको अलग अलग डिशेज में डिवाइड किया हुआ है अच्छा ब्रेकफास्ट की अगर बात करें तो ब्रेकफास्ट में भी ये गुजराती फूड ही ज्यादातर रहेगा तो वो कौन सा फूड रहेगा क्योंकि गुजरात की बात है ब्रेकफास्ट की बात है यहाँ पे तो ब्रेकफास्ट का नाम लो तो फाफड़ा और जलेबी ही याद आता नहीं हमने ब्रेकफास्ट में अगर इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हैं तो ब्रेकफास्ट उनका फर्स्ट डे मील होता है जो कि विच इज़ वेरी क्लोज टू तो द हार्ट तो हमने उनके नेशनल के फूड भी रखे हैं ब्रेकफास्ट में प्लस हमने इनको साउथ नॉर्थ और ऑफकोर्स गुजराती डेलीकेश बताया है અને જીતના અમે ફ્રાય બ્રેકફાસ્ટ હમલો જેસા દેતે હે ગુજરાતી ફરસાણ દેતે હે ઓ સબ રખેવા હે ઇસમે 10 જાન્યુઆરી થી શરૂ થનારી વાઇબ્રન્ટ ગુજરાત ગ્લોબલ સમિટ અંતર્ગત અલગ અલગ દેશ ના લોકો અલગ અલગ રાજ્ય ના લોકો અલગ અલગ કંપની માંથી જે લોકો આવવાના છે અને તેમની વચ્ચે જે સંવાદ થવાનો છે એના માટે 12 होल बनाओ सेमिनार होल आपने दृश्य बता प्रयास करीतना अलग अलग होल में अलग अलग संख्या विषय पर डिस्कशन थी सके विविध योजनाओं के पीछे देश चर्चा थी सके जो प्रोजेक्ट अंदर इन्वेस्टमेंट थना कोई व्यक्ति अहिया इन्वेस्ट करने અથવા તો પોતે કોઈ નવી યોજના લઈને આવે છે અને તેનું ડિસ્કશન અહીંયા કરવામાં આવે તે માટેની વ્યવસ્થા ગુજરાત સરકાર દ્વારા ગોઠવવામાં આવી છે કારણ કે અંદાજીત તેર જેટલા રાજ્યો પણ ગુજરાતની અંદર આવશે આ વાયબ્રન્ટ સમિટની અંદર કે જે પોતાના રાજ્યનું માર્કેટિંગ પણ અહીંયા કરશે એ જ પ્રમાણે અલગ અલગ દેશમાંથી પણ તેમના પ્રેઝેન્ટેટિવ રિપ્રેઝેન્ટેટિવ આવવાના છે અને તે લોકો પણ અહીંયા પોતાના દેશની પોતાના દેશની દેશની યોજનાઓની એ જે જે વિશેષતાઓ છે તેનું અહીંયા માર્કેટિંગ કરી શકે ગુજરાતની અંદર આ યોજનાઓ સમિટની અંદર રાજ્યો આવવાના છે તેની વાત કરીએ તો મધ્યપ્રદેશ અરુણાચલ પ્રદેશ આસામ મણિપુર મિઝોરમ મેઘાલય નાગાલેન્ડ સિક્કિમ ત્રિપુરા મહારાષ્ટ્ર ઉત્તર પ્રદેશ ગોવા અને જમ્મુ કાશ્મીર ગવર્મેન્ટના અધિકારીઓ પણ અહીંયા આવવાના છે એ જ રીતે ચાહે દેશની હોય કે વિશ્વની હોય ટોપ કંપનીઓ જે છે એ કંપનીના રિપ્રેઝેન્ટેટિવ પણ અહીંયા આવવાના છે તો પોતાની પોતાની વાત વાત અને સાથે લોકો પોતાના વિચારો રજૂ કરી શકે છે એ માટે વિવિધ સેમિનાર યોજાશે એકસો પચીસ જેટલા સેમિનારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે અને તેના માટે બાર હોલ આ રીતના તૈયાર કરવામાં આવ્યા છે કેમેરામેન વિપુલ બાલધા સાથે હિરેન રાજગુરુ એબીપી અસ્મિતા ગાંધીનગર